होता है? ये पीटीए करने का हम अप्रेटिस बता रहे हैं। ये हमारा ऑडियोमीटर होता है, जी जी। ठीक है। और ये हमारा बोन कंडक्शन चेक करने के लिए और मेस्टोइड ये प्रोसेस पे लगाते हैं। और हेडफोन ये होता है। हेडफोन होता है, ये एयर कंडीशन चेक करता जी। है, ठीक है। पेशेंट को हम लोग ये समझाते हैं कि इसमें से आवाज़ आएगी चिट्टी की, जैसे पी की कू अलग अलग, तो थोड़ी सी भी आवाज़ आए तो हमको आपको बताना है। तो पहले हम एक कान किसी भी करेंगे, तो हम पहले लेफ्ट का कर रहे हैं, थोड़ी सी भी आवाज़ आए तो हमें बताइएगा, जब नहीं आए तो बोल दीजिएगा नहीं आ रही है। तो इससे हम लोग हेयरिंग सेंसिटिविटी की पता कर लेते हैं, टाइप ऑफ हेयरिंग, जैसे कंडक्टिव है, मिस्ट है, सेंसोन्यूरल हेयरिंग लॉस है, इससे हमें पता चल जाता है, ताकि डॉक्टरों को ऑपरेशन करने में आसानी हो जाता है। और नॉट ब्रेफनेस का है, सर्टिफिकेट का मामला है, ये सब इससे पता चल जाता है। तो बहुत कुछ तक ईएनटी को हेल्प मिल जाता है, ईएनटी डॉक्टर को। ये इंटरप्टर स्विच है, और ये जो है डेसिबल घटाते हैं बढ़ाते हैं, और ये फ्रीक्वेंसी भी है, इनके डिक्रीज करते हैं। तो इसमें हम टोन देते हैं, जैसे आ रही है आपको, आ रही है। अब ये पेशेंट इंडिकेशन कर रहे हैं, आ रही है, आ रही है, थोड़ी सी भी है तो बताइए। हाँ, अब बताइए, आ रही है, आ रही है। फ्रीक्वेंसी पे इनका 25 से कम आ रहा है तो नॉर्मल हेयरिंग सेंसिटिविटी है हमारी। जैसे होता है ना डिग्री ऑफ हेयरिंग लॉस होता है, टाइप ऑफ हेयरिंग लॉस होता है, तो डिग्री में इनका 25 डेसिबल से कम ही आ रहा है। अब इधर आएगा आपको, आ रही है, आ रही है। तो जब सुनाई दे तो हम कम करते जाएंगे, फिर आगे बढ़ाएंगे। देखिए 25 पे आया, तो ये हमारा थ्रेशोल्ड हुआ, ये आया। अरे श्रीमान जी नॉर्मल है आपका बिल्कुल, इसमें घबराने की कोई बात ही नहीं है। जब मैंने इनका किया था ना, तो इनका 5.5 पे 25 आया था। रेड पेन से हम मार्क करते हैं, 20 20 20। ये इसको मिलान करना पड़ता है। और बोन कंडक्शन इनका सब पे, ये हम बोन कंडक्शन लगाते हैं जो बैक साइड में लगाते हैं, तो ये कभी भी बोन कंडक्शन एयर कंडक्शन से बेटर होता है। तो ये हमारा राइट का है। अब राइट का हम इसका थ्रेशोल्ड निकालते हैं, पीटीए डेसिबल में होता है, प्योटोन ऑडियोमेट्री। तो जैसे इसमें हमारा ये राइट ईयर का इनका 20 डेसिबल एवरेज है। इनका जो थ्रेशोल्ड हुआ हमारा हेयरिंग पीटीए का थ्रेशोल्ड 20 डेसिबल हुआ, तो 20 डेसिबल क्या होगा, नॉर्मल। तो राइट ईयर नॉर्मल हेयरिंग ये हुआ, और ये भी तो नॉर्मल था, सेम दोनों का पोजीशन वही था। तो इसको हम ब्लू पेन से मार्क करते हैं, ये ब्लू पेन से मार्क करते हैं इनको, लेफ्ट ईयर को। हाँ लेफ्ट ईयर को भी। अब ये सारे इनका भी 3 फ्रीक्वेंसियाँ 10 पे आया था, और बाकी सब 15 पर आया था। तो ये इनको हम मार्क करते हैं, ये बोन कंडक्शन है इनका बिल्कुल 5-5 पे था। तो ये इसका हम लेफ्ट ईयर पीटीए, लेफ्ट ईयर कितना आया इनका, एवरेज हम निकालते हैं तो इनका 10 डेसिबल आया। तो इनका यही होता है हेयरिंग। पीटीए बराबर ये 500 फ्रीक्वेंसी प्लस 1K फ्रीक्वेंसी प्लस 2K फ्रीक्वेंसी डिवाइड 3 से हम ये सारी फ्रीक्वेंसी पे जो हमारा थ्रेशोल्ड आया, हेयरिंग थ्रेशोल्ड, तो जैसे मान लीजिए 20 आया प्लस 20 आया प्लस 20 आया, नहीं ये 10-10 आया था ना, तो 10 10 10 10 10 बटा 3, तो ये 30 बटा 3, तो ये 10 हो गया ना, तो 10 हमारा एवरेज हुआ, यही होता है।